भागीरथपुरा में गंदे पानी की शिकायतों के बाद नगर निगम की जांच में बड़ी लापरवाही सामने आई है। इलाके की मेन लाइन में लीकेज मिलने के बाद निगम ने तत्काल सुधार कार्य शुरू कर दिया है। जांच के दौरान चौकी से लगे शौचालय के नीचे मेन पाइपलाइन में लीकेज पाया गया, जिससे दूषित पानी के सप्लाई लाइन में मिलने का खतरा बना हुआ था। आयुक्त दिलीप कुमार यादव के निर्देश पर मौके पर तुरंत मरम्मत कार्य शुरू किया गया है। मरम्मत के बाद सबसे पहले पाइपलाइन की फ्लशिंग, क्लोरीनेशन और पानी के सैंपल की टेस्टिंग की जाएगी। नगर निगम का कहना है कि पानी की लैब रिपोर्ट पूरी तरह संतोषजनक आने के बाद ही जलापूर्ति बहाल की जाएगी। आयुक्त ने स्पष्ट किया है कि जन स्वास्थ्य से किसी भी तरह का समझौता नहीं किया जाएगा।